बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं ज़ुल्फ़िकार शवाहला, आप देख रहे हैं गुलिस्तान न्यूज़ कसूर। ये शामिल करते हैं आज की अहम खबर। कराची जिन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट के करीब धमाके में 3 अफराद जाम बाग और 10 जख्मी हो गए। 3 गाड़ियां और 4 मोटरसाइकिलें तबाह हो गई। मीडिया न्यूज के मुताबिक एयरपोर्ट सिग्नल के करीब ऑयल टैंकर जोरदार धमाके से फट गया, जिसकी आवाज दूर तक सुनी गई। इतराफ में रहने वाले लोग घरों से बाहर निकल आए। रेंजर्स और पुलिस ने मौका पर पहुंचकर इलाके को घेरे में ले लिया। फायर ब्रिगेड की गाड़ियां मौका पर पहुंचकर आग बुझाने में मसरूफ हो गई। 1 घंटे की जद्दोजहद के बाद टैंकर और गाड़ियों की आग बुझा दी गई। धमाके के बाद शारा फैसल एयरपोर्ट के इतराफ में बाद 3 ट्रैफिक जाम हो गई। ट्रैफिक पुलिस बहाल कराने की कोशिशों में मसरूफ हो गई। रेस्क्यू टीम का कहना है कि वाकई में 1 शख्स जाम बाग और 10 अफराद जख्मी हुए। हलाक शख्स व जख्मियों को फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल किया गया। जख्मियों में 3 सिक्योरिटी, 2 रेंजर्स व 1 पुलिस एहलकार, 1 गैर मुल्की व दीगर 3 अफराद शामिल है। गैर मुल्की को निजी अस्पताल मुंतकिल किया गया। जाए वकूअ से शवाहिद इकट्ठा करने के लिए CTD और बम डिस्पोजल स्क्वाड की टीमें भी मौका पर पहुंच गई। सूबाई वज़ीर दाखिला लंजार का कहना है कि वाकया दहशतगर्दी का नतीजा है। दहशतगर्दों ने निशाना एक कार को बनाया जिसमें गैर मुल्की सवार था, जो जख्मी हुआ है। धमाके के बाद गाड़ियों की कतारें लग गई। SSP मलेर काशिफ अब्बासी के मुताबिक हर जाविये से तफ्तीश की जा रही है, जबकि सूबाई वज़ीर दाखिला लंजार का कहना है कि दहशतगर्दों हदफ गैर मुल्की गाड़ी थी जिसे निशाना बनाना था। वाक़े के बाद सूबाई वज़ीर दाखिला IG सिंध व दीगर अफसरान मौका पर पहुंच गए। वज़ीर सिंध मुराद अली शाह ने वाक़े का नोटिस लेते हुए पुलिस चीफ से रिपोर्ट तलब कर ली। वज़ीर जख्मियों को बेहतरीन तिब्बी इमदाद फराहम करने के भी अहकाम दिए हैं।